इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डिप्टी कमिश्नर शांगला जनाब अब्दुल्ला शाह साहब। सर, रोडों की सफाई के हवाले से आपके क्या क्या इकदाम जारी है, इसके हवाले से हमें तफसीली मालूमात फराहम करें तो बड़ी मेहरबानी। जैसा कि आपको पता है, मुझे जो बताया गया है कि ये पिछले 20 साल की सबसे शदीद तरीन बर्फबारी है। और आप यकीन करें कि हमारे जितने भी लाइन डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी एसीज हैं, चाहे NHA है, वो CNW है, वो TMAs हैं, वो हमारे असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, तहसीलदार हैं, गिरदावर हैं, पटवारी हैं, सब फील्ड में मौजूद हैं। और कोशिश हमारी यही है कि जो मेन शाहराहें हैं वो बंद न होने पाए, मामूलात जिंदगी जो है वो जारी और सारी रहे। और इसमें हमने दफ़ा 144 भी नाफिज किया है कि आप टायरों पे चेन्स लगाएं, क्योंकि इसमें बीमार भी आ रहे हैं, मरीज भी आ रहे हैं, और ओवरऑल सिचुएशन बहुत सख्त है। जैसे कि आप देख रहे हैं, चलने फिरने भी 2-3 बार तो मैं खुद फिसला हूँ, अल्लाह ने हड्डी बचाई है अभी तक। आवाम से भी ये है कि गैर ज़रूरी सफ़र न करें, हाइपोथर्मिया का बहुत ख़तरा है, बच्चों का खास ख्याल रखें, बुजुर्गों का, ख़वातीन का। सर, बिजली के हवाले से आपका क्या कहना है? 5 रोज हो गए शांगले में मुकम्मल तौर पर बिजली गायब है, जिससे मवासिलाती निज़ाम में भी आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना है। जी, मुसलसल हम राब्ते में पेस्को के जितने भी हमारे, बल्कि कल भी मेरी पेस्को के एक्सियन से भी बात हुई है। रात अगर आपको याद हो तो सिर्फ 1 घंटे के लिए बिजली आई थी। वो ओवरऑल जो बिजली के खंभे हैं वो स्वात ख्वाजा खेला की तरफ से भी गिरे हुए हैं सर। हाँ, तो वो उन्होंने कल हमें कहा था शाम का, लेकिन रात को आ गई। आज फिर मौसमी हालात बड़े सख्त हो गए, इवन कि हमारे ऑफिस में भी बिजली नहीं है, और हम ये जनरेटर वगैरह को बड़े एहतियात से चला रहे हैं। कोर्ट की के साथ हमारा तकरीबन 40 फीट लंबा पोल गिरा हुआ था, जो काफ़ी बड़ा मसला बन गया था। उसके लिए हमने पोल बरीकोट से ख्वाजा खेला वहाँ पे ढूंढा, लेकिन वहाँ से नहीं मिला। फिर शंग से हमने अरेंज करवाया, और एक्सचेंज के साथ मेरी बात हो गई, तो कल वो पोल भी लग चुका है। और एक्सचेंज आप कल हमें बता रहे थे, जिसे इंशाल्लाह शंगलटा पे तो बहाल हो चुकी थी, जियालपुरे के लिए भी खोल देंगे। तो हमारी लाइंस पोल सारे इंटैक्ट है, लेकिन जो 1,32,000 काले हैं जो टॉपसिन और शंगला को टच करता है, जी सर, तो उसमें कुछ कंडक्टर्स में फॉल्ट है, जी सर, तो उसमें भी काम हो रहा है। तो होपफुली इंशाल्लाह आज रात को वो कंप्लीट हो जाएगा, आज रात को बिजली कंप्लीट हो जाएगी। और रोडों की सफाई के हवाले से रिलीफ का क्या काम जारी है? आप क्या रिलीफ फराहम कर रहे हैं इस बारे में? अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमारे मेन N90 है और साइड्स रोड्स है, बोट टू पुरन हो गया, या जो लिंक रोड है करोड़ा टू चकेसर, उसमें हेवी मशीनरी लगी हुई है। डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को जो NHA है, CNW है, KPRF, हर एक को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ना वो असाइन हो चुकी है, और काफ़ी हेवी मशीनरी जो है ना वो लगी हुई, तो इंशाल्लाह मसला नहीं होगा। इस साल बहुत ज़्यादा बर्फबारी हुई है, जिसकी वजह से कारोबार में भी मुश्किलात है और सड़कें भी बंद है। इंतज़ामिया तो काम कर रही है, लेकिन इस साल बहुत ज़्यादा बर्फबारी हुई है, जिसकी वजह से लिंक रोड बहुत ज़्यादा मुतासिर है, और जिसकी वजह से ताजर को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा बर्फबारी की वजह से बिजली भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है, और अभी तक बिजली पूरी में मौजूद नहीं है। शदीद बर्फबारी की वजह से आपको क्या मुश्किलात है? बर्फबारी की वजह से तमाम रोड बंद है, बिजली खराब है, लोगों को सख्त तकलीफ है, मरीजों को सख्त तकलीफ है, आने जाने के लिए, राशन के लिए, सब तकलीफ में है। आपने डिप्टी कमिश्नर शांगला की राय और मुकामी आवाम को दरपेश मसाइल भी सुने। उनके कहने का मकसद ये था कि जिला शांगला में मामूल के मुताबिक इस साल बर्फबारी बहुत ज़्यादा हुई है। डिप्टी कमिश्नर ने आवाम से अपील की है कि गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें और एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। जिला इंतजामिया की जानिब से बगैर चैन गाड़ियों पर दफ़ा 144 भी नाफिज किया गया है। आवाम ने हुकूमत और डिप्टी कमिश्नर शांगला और जिला इंतजामिया से अपील की है कि जल्द अज जल्द बिजली और रोड्स को बहाल किया जाए।